डिपर बर्ड दुनिया का एक अनोखा पक्षी है जो अपने पंखों का इस्तेमाल करके पानी के अंदर तैरता है और पत्थरों के नीचे छिपे कीड़े मकोड़े और छोटे जलीय जीव खाता है। इस पक्षी की आंखों में एक खास ट्रांसपेरेंट पलक होती है जो पानी के अंदर भी उसे साफ देखने में मदद करती है। डिपर आमतौर पर ठंडी नदियों में पाया जाता है और बर्फ जैसे ठंडे पानी में भी आराम से गोता लगा सकता है। इस पक्षी की खास पहचान ये है कि यह अक्सर अपने शरीर को ऊपर नीचे झुकाता रहता है। इसी वजह से इसे डिपर कहा जाता है।